तो ये देखिए आज हमने बनाया है पिज़्ज़ा पॉप्स, जो कि बनाना बहुत आसान है और ये खाने में इतना टेस्टी लगता है ना कि जिसकी कोई हद नहीं है। ये रमज़ान स्पेशल इतना ज़बरदस्त है, आप रमज़ान में ज़रूर बनाइएगा। और अगर आप इसको बना के क्या नाम स्टोर करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। ये देखिएगा कि चीज़ी और इतना ज़बरदस्त है ना कि हम आपसे क्या बताएं। ये देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे पिज़्ज़ा पॉप्स, जिसके लिए हमने यहाँ पे तेल चढ़ा दिया है और इसमें हम सबसे पहले 1 चम्मच भर के डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट तेल में। इसको हमको 1 मिनट तक इसको अच्छे से हमको भुनाई करना है अदरक लहसुन की, ताकि इसकी महक चली जाए। ठीक है, इसको हम अच्छे से इसको भून लेते हैं पहले अदरक लहसुन पे। अब 1 मिनट के बाद हम इसमें डालेंगे ये 250 ग्राम हमारा बोनलेस चिकन है, जिसके हमने छोटे छोटे से पीस एकदम किए हैं। ठीक है, तो हम इसको डाल देंगे इसमें। अब इसको हमको अदरक लहसुन के साथ एकदम अच्छे से फ्राई कर लेना है चिकन को। अदरक लहसुन के साथ हमने चिकन को खूब अच्छे से फ्राई किया। इस टाइम पे सबसे पहले मैं इसमें डालूंगी 2 हरी मिर्च इस तरह से काट के, और इसको भी हमें उसके साथ में अच्छे से फ्राई कर लेना है। और अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले, जिसमें हमने लिया है ये थोड़ा सारा, बहुत ज़्यादा नहीं, हाँ, चिली फ्लेक्स, और यहाँ पे मैंने आधा चम्मच लिया लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सारा मैंने लिया काली मिर्च का पाउडर। ठीक है, हम इसको इसमें डाल देंगे। यहाँ पे अब हम डालेंगे आधा चम्मच के करीब नमक। ठीक है, नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। अब हम इसको बंद कर देंगे और 3 से 4 मिनट हम इसको ऐसे ही पकने देंगे। तो ये हमारा अभी होने वाला है एकदम चिकन। अब इस टाइम पे हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच के करीब विनेगर। अगर आपके पास नींबू है तो आप आधा नींबू डालिएगा। ठीक है, तो हम इसको अच्छे से इसके साथ मिला देंगे। ठीक है, अब यहाँ पे हमने लिया है पिज़्ज़ा सॉस, कोई भी कंपनी का आप ले सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम पिज़्ज़ा सॉस डालेंगे। और इस टाइम पे अब हम इसमें डालेंगे कुछ सब्जी। यहाँ पे हमने लिया है 1 मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको एकदम बारीक चॉप करी है। 1 हमने शिमला मिर्च लिया, जिसको एकदम बारीक चॉप करी, और यहाँ पे आधा टमाटर हम इसको भी इसमें डाल देंगे। और अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। गैस की फ्लेम अब हम हाई कर देंगे एकदम, और इसी में अच्छे से हमको इसके साथ में पका लेना है। चिकन ये देखिए बिल्कुल अच्छे से गल चुका है। ये देखिए, क्योंकि हमारे चिकन के पीस बिल्कुल छोटे छोटे थे, तो इस वजह से एकदम आसानी से गल जाते हैं। ठीक है, 3 से 4 मिनट हमने इसको बंद करके भी रखा है, इस वजह एकदम अच्छे से गल चुके हैं। इसको हमको अच्छे से बिल्कुल भून लेना है। तो अब इस टाइम पे हम इसमें डालेंगे हरे धनिया, और हरे धनिया को भी अच्छे से मिला लेते हैं। और अब ये हमारी स्टफिंग बिल्कुल हो गई तैयार। अब हम गैस की फ्लेम कर देंगे बंद। हमने ब्रेड ले ली है। ब्रेड को हम इस तरह से, कोई भी आप ग्लास ले लीजिएगा, या आपके पास कोई कटर हो तो आप उसको ले लीजिएगा। इसको हमको इस तरह से काट लेना है। ठीक है, ये देखिएगा एकदम आसानी से, ये देखिए, तो इस तरह से ऐसे निकल आएंगे। तो क्या नाम है, हमको इसको फेंकना नहीं है, इसका ही हमको क्रब्स बनाना है। ठीक है, ये देखिए, मैं आपको फिर दिखाती हूँ। ये देखिए, ऐसा ब्रेड रखिए और ऐसे करके ऐसे हमको इसको कटिंग कर लेना है। तो इसी तरह हम सारे काट लेंगे। ये सारे हमने इनको काट लिए हैं, और जितना भी इसका किनारे का वो बचा था, इसके हमने ब्रेड क्रम्स बनाने हैं। ठीक है ना, क्योंकि इनकी भी हमको ज़रूरत है। अब हम क्या करेंगे, हम 2 अंडे लेंगे, एक बड़ा सारा, क्योंकि बर्तन आप जो भी लीजिएगा खुलेगा, एकदम खुले दर का हो, बिल्कुल बड़ा होना चाहिए। ठीक है,
ये हमने अंडे ले लिए। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप के करीब दूध और अब अच्छे से उसको मिला लेंगे। तो ये देखिए, ये आइसक्रीम की हमने स्टिक ली है और इसको हमने ये देखिए मैदा में पानी को अच्छे से घोल के हमने इस तरह एक घोल बना लिया है। इस तरह से हमें इसको अच्छा, बहुत पतला घोल नहीं होना चाहिए, गाढ़ा ही घोल होना चाहिए, ठीक है ना। इसको हमको इस तरह से लेना है और ये देखिए इसको हमको बीचों बीच में इस तरह लगा देना है, ठीक है, ऐसे ये। इसके बाद में हम इसमें डालेंगे जो हमारे चिकन की फीलिंग है, हम इसको 1 चम्मच भर के डाल देंगे, ऐसे 1 चम्मच अच्छे से लीजिएगा, ठीक है। और इसके बाद में हम एक चीज़ स्लाइस लेंगे, एक छोटा सा मैंने स्लाइस कर लिया है, ऐसे इसको हम इस पर रखेंगे। इसके बाद में हम ये ऊपर से ऐसे ब्रेड का वो बंद कर देंगे, ठीक है। ये देखिए जो हमने अंडे और दूध का घोल तैयार करा है, हम इसको इसमें ऐसे डिप करेंगे, देखिए इस तरह से अच्छे से। और उसके बाद में ये हमारा जो ब्रेड क्रम्स है, हम इसको इसमें कोट करेंगे अच्छे तरीके से। और फिर हमको एक बार फिर हमको इसको अच्छे से कोट करना है ताकि इसमें बहुत अच्छा क्रंची, बिल्कुल अच्छे से क्रंच फ्लेवर आएगा अगर हम डबल कोटिंग करेंगे इसमें। फिर हमको इसको इस तरह से ब्रेड पे अच्छे से कोट कर लेना है। ये हमारा एक तैयार हो गया। इसी तरह मैं आपको दूसरा भी दिखाती हूँ। ये हमारा हमने ब्रेड रखा, यहाँ पे हमने एक मैदा और आटे पानी से जो हमने घोला था वो हमने ले लिया। इस पर स्टिक में अच्छे घोल आपका गाढ़ा ही होना चाहिए, बहुत पतला मत लीजिएगा, नहीं तो क्या नाम है वो अच्छे से वो नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे हम 1 चम्मच इसमें चिकन का डालेंगे फिलिंग। और इसके बाद में हम इसमें डालेंगे एक चीज़ स्लाइस, ये देखिए ये हमने चीज़ स्लाइस ले ली है। अब हमने एक फिर ऊपर से ब्रेड का वो ले लेंगे। अब हम इसको अंडे और दूध में ऐसे कोटिंग करेंगे इस तरह से। इसके बाद में हमें ब्रेड में अच्छे से कोटिंग करना है, ये देखिए। इसके बाद हम एक बार फिर इसमें अच्छे से कोट करेंगे, ये देखिए। इसे डबल कोटिंग से क्या होता है, बहुत अच्छी क्रंची बनेंगे। और फिर हम इनको अच्छे से फिर ब्रेड में अच्छे से, तो ये देखिए ये हमारी अच्छे से एक बढ़िया से कोटिंग तैयार होगी। ये हमारे 2 तैयार, इसी तरह हम सारे बना लेंगे, ठीक है। देखिए सारे बना के हमने तैयार कर लिए हैं। अब हमने तेल चढ़ा दिया, तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें अपने निकाल देते हैं। इसमें जितने आएंगे उतने डालेंगे, ठीक है ना। तो इसमें सिर्फ 3 ही आएगा, इससे ज़्यादा नहीं आएंगे। तो कम से कम 2 से, अभी हम इसको फ़ौरन नहीं पलटी करेंगे, कम से कम 2-3 मिनट हमें इसको एक साइड से होने देंगे। 2-3 मिनट के बाद ही हम इसको पलटी करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए 4 मिनट के करीब हो गया है। अब मैं इसको पलटी कर लेती हूँ, ठीक है, इस तरह से। अब 2-3 मिनट हम इस साइड से भी अच्छे से पका लेंगे इसको। ये देखिए मैंने दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लिए। अब हम इनको निकाल लेंगे। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसी तरह बाकी से जब बॉक्स बन के बिल्कुल हो गए हैं रेडी। और आप इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। और अगर आपको मेरा वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ आप इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। जब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।